जो तुमने मुझसे मंगवाया था। इसके ऊपर मैंने पूरे 5 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जो मुझे अभी चाहिए। ओके वायरस सर, ओके ओके, नो प्रॉब्लम। पैसे मिल जाएंगे, पर पहले मैं स्प्रे को चेक तो कर दूं। इसे ही तुम दोस्ती कहते हो? मैं अपने पैसे नहीं छोड़ूंगा। अरे कोई इस डोंगी को दूर भगाओ। डोंगी। मोटू क्या है, तब से इतनी जोर जोर से छींक रहे हो? सो जाओ, चुपचाप सो जाओ। पतलू, ये इतनी तेज रोशनी घर के अंदर तक कैसे आ रही है? खिड़की बंद करो, खिड़की बंद करो। अरे मोटू, आँख खोल कर देखो। क्या? अरे मोटू, हमारा घर कहाँ गया? सामान कहाँ गया? बॉक्सर भैया, तुम्हें कुछ पता है क्या? अरे मुझे क्या पता, रात भर मोटू के जोर जोर से छींकने की आवाज आती रही। सुबह जब मैं घर से निकला तो तुम दोनों खुले आसमान में सोए पड़े थे। मोटू, तुम इतना क्यों छींक रहे थे? बॉक्सर भैया, लगता है मुझे जबरदस्त जुकाम हो गया है। तुम्हारी छींकने की सुनामी, निकालो मुझे। सॉरी बॉक्सर भैया, लेकिन मैं आपको नहीं निकालूंगा, क्योंकि अगर मैंने आपको निकाला तो आप मुझे बहुत पीटोगे। अरे निकालने हो कि नहीं? नहीं निकाला तो भी मारूंगा, और ज्यादा मारूंगा। निकाल मुझे। चिक्का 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 ढिंका चिक्का ढिंका चिक्का रे। अब मोटू की छींक निकलेगी और सबकी चीख निकलेगी। अब तो मोटू पतलू की दुर्गति होने वाली है, दुर्गति, क्योंकि मैंने मोटू की नाक पर स्नीजिंग स्प्रे कर दिया है। अब मोटू सांस कम लेगा और छींकेगा ज्यादा। अच्छा, तो मेरा ये हाल तुमने किया। जॉन, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। नहीं। पतलू, इससे पहले कि मुझे छींक आए, जल्दी से समोसे खा लेता हूँ। हाँ, छींक आए से तुम्हारा क्या मतलब है मोटू? कुछ नहीं, कुछ नहीं। जल्दी से एक गर्मा गर्म समोसे खिला दो। अरे तो ये लो। मोटू जल्दी करो, डॉक्टर छत्ता के पास जाना है। अब तुम सिर्फ नीचे देखकर चलना। तुम सही कह रहे हो पतलू, मैं दाएं बाएं बिल्कुल नहीं देखूंगा, सीधा देखूंगा, सीधा नीचे। देखा, मैंने कहा था ना, नीचे देखकर चलोगे तो कुछ नहीं होगा। कुछ नहीं हुआ ना? होगा कैसे? मैं उड़ गया हूँ पतलू। तो निकलने का नाम ही नहीं ले रही। 4 दिन हो गए, सूरज की किरण ही नहीं देखी। अब ये कपड़े सूखेंगे कैसे? बॉस बॉस, वो देखो, मोटू उड़ता हुआ आ रहा है। सॉरी सॉरी, क्या करूं क्या करूं? ठीक है, ये रुकती ही नहीं।
सपना पूरा होते हुए देखकर बहुत खुशी हो रही है। ये कॉलोनी उन लोगों के लिए है जिनके पास रहने को अब तक कोई घर नहीं है। कॉलोनी रीडेवलपमेंट का काम बखूबी पूरा हुआ है। उसके लिए सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं। मंत्री जी, ये काम आपने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा। इस कॉलोनी से कितने सारे लोगों को घर नसीब होगा। नहीं मोटू, मोटू नहीं, मोटू, मोटू छींकना मत। मतलब मेरी वजह से इनके घर उजड़ गए। खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। अब तुम ही कुछ सोचो, कुछ करो पतलू। मोटू, रोने से कुछ फायदा नहीं। आइडिया ये है कि यहाँ से भागो। जान बनेगा डॉन, जान बनेगा डॉन। मोटू ने इन सब के घर छीन लिए। अब तो मोटू ना घर करेगा और ना खाने का। बड़े भैया हेल्प करो, मदद करो। मेरी छींक है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। मुझे मेरी भाई मेरी यार छींक ही तो है, रुक जाएगी यारी। मैं अभी तुम्हें एंटीडोट देता हूँ, दवाई देता हूँ। लेकिन पहले तुम मुझे छींक कर दिखाओ। मैं पहले चेक तो कर लूँ कि कैसी छींक है। आप लोग प्लीज प्लीज शांत हो जाइए। देखिए, मोटू ने ये सब कुछ जानबूझकर तो नहीं किया है। हाँ भाइयों, वो तो जॉन ने मुझे कुछ सुझा दिया है जो मुझे बार बार छींक आ रही है। मैं धीरे धीरे करके सबका नुकसान चुकता कर दूंगा। मोटू, तुमने नुकसान नहीं बल्कि हमारा काम बना दिया है। हमें तो शादी के लिए कपड़ों को पहुंचाना था, लेकिन 4 दिन से कपड़े सूख ही नहीं रहे थे। तुमने एक ही छींक में सबके कपड़े सुखा दिए। हम तो तुम्हारा शुक्रिया करने आए हैं। हाँ मोटू, हम भी तुम्हारे शुक्रगुजार हैं, क्योंकि कॉलोनी उड़ने से ये पता चला कि वो कितनी कमजोर बनी थी, जो एक छींक का वार तक नहीं सह पाई। अरे तो किसी तूफान को कैसे झेल पाती? अगर लोग कॉलोनी में रहना शुरू कर देते तो कितनी जानों को खतरा हो सकता था। मैं उस कंट्रैक्टर के खिलाफ केस करूंगा। ये तो पूरा का पूरा दाव ही उल्टा पड़ गया। सोचा था सब मोटू को कूटेंगे, मारेंगे, पीटेंगे, पर यहाँ तो सब उसकी तारीफों के पुल बांध रहे हैं। मुझे रुक जाओ, बस थोड़ी देर रुक जाओ। पतलू बहुत जोर से छींका रही है। क्या करो, क्या करो? उधर करो, जॉन उधर है। छींको।